जयका में आपका स्वागत है। आज मैं आपको मसाला काढ़ा कैसे बनाया जाए उसके बारे में बताऊंगी। मसाला काढ़ा बनाने के लिए हमें क्या क्या सामान की जरूरत पड़ेगी, आइए हम देखते हैं। 15 लौंग लेंगे, 7 छोटी इलायची लेंगे हरी वाली, 5 दालचीनी लेंगे छोटे बड़े मिला के, 1 जायफल लेंगे और 1 बड़ी इलायची लेंगे, चीनी लेंगे, घी लेंगे और सेंधा नमक लेंगे। दालचीनी 6 से 7 ग्राम है और बाकी सब 1 ग्राम आधा ग्राम करके है। आप ग्राम में तौल नहीं सकेंगे, इसलिए मैंने आपको क्वांटिटी में बता दिया। अब चलिए काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। एक बर्तन लेंगे, मैंने भगोना लिया है, आप कुछ भी ले सकते हैं, सस्पेन वगैरह। इसमें हम पानी डालेंगे। मैंने इसमें 1 लीटर पानी डाला है। इसमें हम दालचीनी डाल देंगे, लौंग डाल देंगे, 1 बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जायफल को हम थोड़ा सा 2 टुकड़ों में कर लेते हैं। 2 टुकड़ों में हमने कर लिया। अब इसे भी हम डाल देते हैं। इसे अब हम गैस पे चढ़ा देते हैं। इसे मैंने गैस पे चढ़ा दिया। अब इसे खौलने तक हाई फ्लेम पर रखेंगे। जब ये खौल जाएगा, बॉयल आ जाएगा इसमें, तब गैस को हम मीडियम कर देंगे। मीडियम करने के बाद इसे 10 मिनट तक बॉयल करेंगे। जब तक काढ़ा बन के तैयार हो रहा है, तब तक आप इसके पीने के तरीके के बारे में जान लें। अगर आपको या किसी का भी बहुत ज्यादा तबीयत खराब हो, तो आप इसे सुबह शाम तब तक पिए जब तक कि थोड़े स्वस्थ ना हो जाएं। अगर आप में सर्दी जुकाम के लक्षण लग रहे हैं और आप थोड़े अस्वस्थ हैं, तो आप इसे 1 टाइम पिए 1 सप्ताह तक। उसके बाद मात्र सप्ताह में 2 दिन पिए। अगर आप पूरी तरह स्वस्थ हैं और आपको लग रहा है कि सर्दी जुकाम जैसे लक्षण हो सकते हैं, तो आप इसे सप्ताह में मात्र 2 ही दिन पिए, वही काफी है। अगर आपको खांसी है तो ये काढ़े के साथ साथ अदरक, घी, चीनी आप थोड़े समय के बाद 1 बार खाएं। अगर आपको ज्यादा खांसी हो तो इसे 1 दिन में 2 बार खाएं। इसे कैसे बनाया जाए, इसके लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करें। ये खोल चुका। अब हम इस गैस का फ्लेम को मीडियम कर देंगे और 10 मिनट इसे ऐसे ही खोलने देंगे और ढक देंगे। 10 मिनट हो चुका, देखिए काढ़ा बन चुका। अब गैस का फ्लेम को हम बंद कर देते हैं। अब इसे 1 गिलास में हम निकाल लेते हैं। मैंने 2 गिलास लिया है। एक में नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। एक में चीनी डालेंगे, 2 टीस्पून चीनी डालेंगे हम। अब 1 टीस्पून घी डालेंगे। दोनों में घी डालना है, नमक वाले में भी, चीनी वाले में भी। अब मैंने काढ़ा जो बना के रखा है उसे डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिला लीजिए। इसमें इलायची गिर चुका है, उसे निकाल लें। इसका जो इलायची दालचीनी जो बचा हुआ है उसे आप फेंके ना, वो भी आप इसे या तो सुखा के या तो ऐसे गीला ही इसे पीस के सब्जी में डालें। ये मसाला काढ़ा बन के तैयार है। जिस तरह से मैंने आपको पीने के लिए बताया है, उसी तरह से आप अपने पूरे परिवार को पिलाएं और खुद भी पिए। आपको फायदा जरूर करेगा। इस काढ़े को आप पिए और अपने अनुभव अन्नपूर्णा जयका पे शेयर कीजिए।